Hi guys, my name is Sana and welcome back to my channel. So in this video, I am going to be talking about my October monthly favorites. ये month थोड़ा सा late हो गया है इस video के लिए, but here I am and I have a lot of makeup favorites. So without any further ado, let's get started. आगे बढ़ने से पहले, if you like this video, then please like, share, subscribe to my channel. It would mean a lot to me. अगर आपके भी कुछ ऐसे monthly favorites हैं जो आप चाहते हैं कि मैं try करूँ, then definitely let me know in the comment section below. If जो प्रोडक्ट्स मैं दिखा रही हूँ उनके बारे में आपके कोई दूसरे थॉट्स हैं या इवन इफ सेम थॉट्स हैं तो भी लेट मी नो इन द कमेंट सेक्शन. आई वुड लव टू रीड देम. एंड नाउ लेट्स गेट स्टार्टेड. सो सिंस आई हैव ऑलरेडी टोल्ड यू दैट आई हैव मेकअप फेवरेट्स, लेट्स स्टार्ट विद मेकअप ओनली. द फर्स्ट प्रोडक्ट दैट आई हैव इज द लैक्मे 9 to 5 प्राइमर प्लस मैट परफेक्ट कवर फाउंडेशन. दिस इज़ ब्यूटिफुल. इसका प्राइस कुछ आई थिंक 499 या कुछ है, 475. सो 475 प्राइस है इसका. एंड डेफिनेटली आपको ये डिस्काउंट पे तो मिल ही जाएगा. एंड फॉर दैट आई थिंक दिस इज़ अ ब्यूटिफुल फाउंडेशन. बहुत अच्छा कवरेज देता है, मैट फिनिश देता है. आई एब्सोल्युटली लव दिस. इसमें मेरा शेड है W240 वॉर्म बेज. द हाउ आई फाउंड दिस शेड इज दैट मैं ऑनलाइन फाउंडेशन बाय कर रही थी. आई हैव माई शेड इन नायका का स्किन शील्ड फाउंडेशन. आई हैव माई शेड इन एले गर्ल का कंसीलर. एंड आई डिड नॉट नो कि मुझे कौन सा फाउंडेशन बाय करना चाहिए. सो आई वेंट ऑन दिस वेबसाइट कॉल्ड एज फाउंडेशन. आई विल लीव अ लिंक इन द डिस्क्रिप्शन बॉक्स बिलो एज वेल. सो वहाँ पर मैंने मैंशन किया दैट मेरा नायका का फाउंडेशन का शेड ये है, मेरा एले गर्ल का शेड ये है. सो वॉट वुड बी माई लैक्मे का शेड. And it suggested warm beige to me, and I was skeptical, but still I thought that let's give it a shot, and this suits my skin very, very nicely. The next makeup product that I have is a kajal. This is the Color Bar ka kajal, mesmerize kajal. It's in the shade black, and I absolutely love this kajal. Bahut hi creamy finish hai iska. Ekdam acche se apply ho jata hai, and plus it's very very black. Main isko generally upar hi apply karti hu, so it does not smudge. It does not make my eyes like the raccoon eyes that I generally have to face. मैंने इसको waterline पे भी apply किया है. ज़रा सा smudging होता है waterline पे क्योंकि मेरी eyes watery है, but otherwise I think this is a beautiful kajal. बहुत अच्छे से apply होता है, does not irritate my eyes, so that is something that I absolutely love. The next two makeup products that I have are lipsticks. The first one is the Wet n Wild ki स्पाइक्ड विथ रम. दिस इज़ आई डोंट रिमेंबर कि ये रेंज का क्या नाम है, बट दिस इज़ अ रियली अफोर्डेबल लिपस्टिक. मुझे ये एक्चुअली फ्री आई है. मैंने कुछ तो वेट एंड वाइल्ड का बाय किया था, आई थिंक उनके मेकअप ब्रशेज बाय किए थे, तो मुझे ये फ्री आई थी. आई एब्सोल्यूटली लव द कलर ऑफ दिस. दिस इज़ द शेड दैट आई एम वेयरिंग ऑन माई लिप्स राइट नाउ एज वेल, एंड दिस इज़ सो सो ब्यूटिफुल. इट वुड सूट ऑल स्किन टाइप्स आई थिंक. स्किन टाइप्स is skin tones, skin colors. It would suit all skin colors, and this is such a beautiful shade. I really really like this. Aur bahut hi comfortable formula hai uska. It is creamy, bahut matte nahi hai. It is creamy in finish. That is something that I would say. If you are somebody who likes extremely matte lipsticks, then definitely this one's not for you. But if you like comfortable creamy formulas, then you should check it out. The next lipstick that I have is the Sephora ka lip blush. This is a gift. October mein mera birthday tha, so this is something that my bhabhi and my brother gifted to me. So iska shade hai 02. There's no name to it I think, but this is so beautiful. You can use it as a lipstick as well as a cheek tint, matlab lip tint and a cheek tint. It has a beautiful reddish shade, but एकदम extremely वो जैसा dark red होता है वैसा नहीं है. It leaves like a beautiful tint on your lips. जब ये fade भी हो जाता है उसके बाद on the cheeks also it looks really beautiful. एकदम natural सा flushed look देता है. I am so happy with this one.
द नेक्स्ट प्रोडक्ट दैट आई हैव इज अ नेल पेंट. दिस इज द ईबा हलाल ब्रीदेबल नेल कलर. दिस इज इन द शेड फ्रेंच लैवेंडर. जस्ट एज द नेम सजेस्ट इट्स अ ब्यूटिफुल लैवेंडर शेड. इफ आई हैव अ पिक्चर आई विल पॉप इट ओवर हियर, बट इट इज़ अ ब्यूटिफुल शेड. थोड़ा सा इसका कलर पे ऑफ बहुत अच्छा नहीं है, लाइक वन स्वाइप में आपको एकदम यू नो ओपेक कलर आएगा वैसा नहीं है, लेकिन वन स्वाइप में इसका अच्छा लगता है कलर. सो दिस पर्टिकुलर शेड मुझे अच्छा लगा एंड टू स्वाइप्स में इट गिव्स लाइक अ नाइस फिनिश. सो समथिंग दैट आई रियली लाइक. दिस इज़ एयर एंड वाटर परमिएबल. सो पीपल आउट देयर हु आर यू नो उनको दे आर बॉदर्ड अबाउट इट कि वजू नहीं हो रहा है या ऐसे कुछ. सो इफ़ यू आर समबडी हु वॉन्ट्स टू ट्राई इट आउट देन यू कैन गिव इट अ शॉट. So the next and the only skincare product that I have is a retinol serum. This is the La Peau Parfait. I don't know if I'm pronouncing it correctly, but this is the retinol serum. This has 0.8% retinol and I absolutely love this. Any skin type can definitely use this. Agar aapki dry skin type hai to bhi aap isko use kar sakte hain. Iska jo bahut consistency hai wo bahut lotiony hai, so it does not dry out your skin a lot. Of course you have to use a nice thick moisturizer whenever you are using retinol treatments, but this definitely helped me. Retinol, if you don't know, is anti-aging. So aapke fine lines aur aapke wrinkles mein ye help karta hai. Of course aapko bahut long term use karna padega to hi aapko uske upar asar dikhega, but if you have oily acne prone skin, if you have texture on your skin, then definitely this is something that you should give it a shot. Mera acne isse bahut kam ho gaya. Mera jo face hai na wo bahut aise टेक्स्चर वगैरह नहीं था. इट यूज टू लुक वेरी स्मूद एंड वेरी सपल. सो आई रियली रियली हाईली रिकमेंड दिस एंड इट्स नॉट वेरी एक्सपेंसिव ऑल्सो. जस्ट रिमेंबर जनरली ये सारी चीज़ें, ये जो सीरम्स होते हैं वो बहुत एक्सपेंसिव आते हैं, बट दिस वन रिटेल्स फॉर 695, विच ट्रस्ट मी इट्स नॉट वेरी एक्सपेंसिव फॉर द क्वालिटी दैट इट हैज़. The last product that I have before I move on to my Netflix category is the Sanfe, I don't know how to pronounce this as well, but this is their facial razor. If you do not know, I am somebody who only uses facial razor. Main aur kuch nahi karti. Main in fact puri body hi I use razor only. I am not the waxing kind of a person, but this is a great razor. I used to use the Tinkle wala razor isse pehle, and trust me, that is something that if you have it, you should ditch it. उससे मुझे सबसे ज़्यादा कट्स होते थे. ज़रा सा भी कुछ भी ऐसे इधर उधर हो गया ना तो कट हो जाता था, बट दिस वन इज़ सो ब्यूटिफुल. काफ़ी शार्प है, बट इसका शेप अगर आप देखें तो ऐसे थोड़ा सा बेंड टाइप ऑफ शेप है, एंड प्लस इट गिव्स लाइक अ नाइस ग्रिप. और आई एम नॉट सेइंग कि आप बहुत केयरलेसली यूज़ करो, बट अगर आपका थोड़ा सा इधर उधर भी हो गया ना तो भी उससे कट नहीं होता आपको. सो दिस दैट इज़ समथिंग दैट आई रियली लाइक. काफ़ी अच्छा है. मैंने ये भी सुना है कि मिनिसो के भी रेजर्स काफ़ी अच्छे होते हैं. आई हैव नेवर यूज देम, बट इफ़ यू आर लुकिंग फॉर अ गुड फेशियल रेजर देन डेफिनेटली चेक दिस वन आउट. Now coming to our Netflix category, I have 3 Netflix shows to talk about. I wouldn't say that they have all been my favorite. So let's start with the first one. The first one that I saw is Clickbait. बहुत अच्छा लगा मुझे. इट इज़ अ थ्रिलर काइंड ऑफ अ सीरीज़. काफ़ी अच्छी है. इफ़ यू आर इन टू दैट थ्रिलर काइंड ऑफ जॉनरे देन डेफिनेटली चेक इट आउट. उसका फर्स्ट एपिसोड देख के ही इट इज़ सो ग्रिपिंग दैट यू वुड वॉन्ट टू वॉच द फर्दर एपिसोड एज वेल. सो डेफिनेटली हाईली रिकमेंड वॉचिंग क्लिकबेट. द सेकेंड सीरीज दैट आई वॉच इज लिटिल थिंग्स. लिटिल थिंग्स का ये कुछ आई थिंक 6th सीजन था इफ आई एम नॉट रॉन्ग, एंड आई एब्सोल्युटली लव इट. बहुत ही लाइट हार्टेड, बहुत ही ऐसे ईजी ब्रीजी काइंड ऑफ शो है. सो इफ़ यू आर समबडी हु इज़ लुकिंग फॉर लाइक यू नो एकदम लाइट एंड एन ईजी वॉच, देन डेफिनेटली चेक लिटिल थिंग्स आउट. इट्स अबाउट अ कपल एंड बहुत इट्स नॉट ड्रामेटिक. इट डज नॉट रियली हैव एनी काइंड ऑफ यू नो ग्रिपिंग वाला कुछ ऐसे कि अरे कुछ हो गया या फिर दे यू नो देर आर कपल इशूज़ या ऐसे कुछ. देर आर कपल इशूज़ बट इट्स अबाउट यू नो अ वेरी बेसिक एवरी डे काइंड ऑफ ये. एंड बोथ ऑफ देम बोथ द मेन कैरेक्टर्स दे आर सो गुड. उन लोगों को देख कर इतना अच्छा लगता है. द वे दे स्पीक टू ईच अदर, द वे देयर केमिस्ट्री इज, उनका स्क्रीन प्रेजेंस एंड जस्ट यू नो द स्टोरी लाइन इज सो ऐसे क्यूट सी दैट यू वुड डेफिनेटली. मैंने तो उसको आई थिंक एक या दो दिन में ही बिंज वॉच करके ख़त्म कर दिया था, बिकॉज इट्स सच एन ईजी वॉच.
द थर्ड सीरीज दैट आई हैव इज़ यू. यू हैज़ बीन वन सीरीज दैट आई रिकमेंड टू पीपल एवरी टाइम. ये उसका थर्ड सीजन था. आई ओनली लाइक द फर्स्ट सीजन. फर्स्ट सीजन उसका मुझे बहुत पसंद है. इफ़ यू आर इन टू अ थ्रिलर जॉनरे देन डेफिनेटली साइको ड्रामा जैसा है, सो अगर आपको वो सब पसंद है देन डेफिनेटली आपको यू देखना चाहिए फर्स्ट सीजन. सेकेंड सीजन, अगर फर्स्ट सीजन को मैं बोलूँ कि वो यहाँ है तो सेकेंड सीजन यहाँ है. एंड थर्ड सीजन तो मतलब लिस्ट में ही नहीं आए, इतना बुरा है. एंड आई हैड टू वॉच द होल सीरीज़. मैं उसको ऐसे ही छोड़ नहीं सकती कि हाँ दो एपिसोड देख लिए और पसंद नहीं आया तो छोड़ दिया. मैं उस टाइप की नहीं हूँ. सो आई वॉच द होल थर्ड सीरीज एंड ओ माई गॉड, इट वॉज सो बैड. इट वॉज सो बैड, लाइक देर वॉज नो नीड ऑफ मेकिंग इट. या अगर बनाया भी तो एक्चुअली नहीं ज़रूरत थी बनाने की. मतलब वो बहुत बुरा है. आई वुड से दैट आफ्टर अ पॉइंट, आफ्टर 2-3 एपिसोड ओनली आई वॉज लाइक ये क्या हो रहा है, मतलब क्यों हो रहा है ये. इट इज़ रियली बैड एंड आई वुड नॉट रिकमेंड वॉचिंग द थर्ड सीजन. If you like thriller, psychodrama kind of things, then definitely watch the first season at least. It is so good. The first season is really nice, trust me. And आपको बहुत पसंद आएगा if you're into that kind of genre. अगर आप it's about stalking basically. So अगर आपको वो थोड़ा भी ऐसे fear है या कुछ, then I don't know, मेरी भाभी नहीं देख पाई क्योंकि she got scared. She was like, oh my god, it's a stalker and all. But if you like those kind of things, then nobody likes a stalker. I meant that if you like that kind of a genre, then definitely watch it. So that's it. Those were all my monthly favorites for the month of October. If you like this video, then please like, share, subscribe to my channel, and I will see you in the next one. Till then, bye.